दोस्तों, मेरे पास एक सीलिंग फैन आया था रिपेयर होने के लिए और इस फैन में प्रॉब्लम क्या था देखिए, इस जगह पे हम लोग का दोनों ही बियरिंग इस जगह पे चेंज किया था, ठीक है। तो इस पे हम लोग का देखिए गट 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 जैसा आवाज़ आ रहा था, ठीक है। तो ये रहा हम लोग का इसका कॉइल। तो इस कॉइल पे आपको देखना क्या है, सबसे पहले आपको देखिए इस जगह पे दो प्रकार के आ सकते हैं। एक हम लोग का गट गट जैसा आता है, एक आपको बियरिंग देखना है। बियरिंग हम लोग का यदि क्षय हो चुका है तो आप बियरिंग चेंज कर सकते थे। तो इस जगह पे हम लोग का बियरिंग क्षय हो चुका था, ठीक है। अब आप यदि इस जगह पे सैप भी देख सकते हो, यदि हम लोग का सैप यदि क्षय हो चुका था तो इस जगह पे क्षय आपको दूसरा सैप इस जगह पे लगाना है, ठीक है। तो आपको इस जगह पे करके आपको इस जगह पे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो कमेंट करके लाइक करना ना भूलें।